नमस्कार मु मिटू मो यूट्यूब चैनल मिटू फार्मेस तरफ आपको स्वागत जनाऊँ। बंधु मैंने आज आलोचना करवा गोटे चॉकलेट काशर चॉकलेट सुखिला काश ये चॉकलेट केते भल से विषय आज आलोचना करवा एवं जानिबा से चॉकलेट कौन जाने वीडियो शेष पर्यंत देखंतु एवं जदि मो चैनल नुआ अच्छा चैनल को सब्सक्राइब करूँ बेल आइकन प्रेस करूँ एवं जानतु से जो सुखिला काश से चॉकलेट बा लिंचसटा कौन। आसन बंधु मैंने आज देरी नक आज आलोचना करवा से जो चॉकलेट बा लिंचसटा कौन सेटा हूँ आपंकर टस्क्यू डी। टस्क्यू डी आ विषय टी जाना ये आपंकर ब्लू क्रॉस फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड द्वारा प्रस्तुत करा यहीपर पैकिंग आसुची 6टा चॉकलेट 6टा चॉकलेट को आपंकर एमआरपी पड़े आसुची 49 टंका 50 पैसा। ये आपंकर ऑरेंज फ्लेवर आसूची ता सहित भल जिन ये गोटे ये मत सुगार फ्री डायबिटीज लोक खाईपर। आउ जानिबा कौन कौन उपादान नहीं तैयारी करा जायछि। कंपोजिशन रे हम गोटे टैबलेट जब व्यवहार करबे सेतर हम कौन कौन पाइबा दुईटी जिनस पाइबा। गोटे होछि आपनकर डेक्स्ट्रो मेथोप्रोन हाइड्रोब्रोमाइड 5 mg एवं नंबर 2 होछि एतरे आपनकर आमिली मेटाक्रोसोल रहउछि आपनकर 0.6 mg। यदि गोटे टैबलेट व्यवहार करबा हम दुईटा जिनस पाइबा। ता सहित जेतोले किणवे देखिए तो लिखाई सुथिंग आंटी टस्टिव एंटीसेप्टिक जानिले आपनकर टस्क्यू डी लिंचस विषय रे बा चॉकलेट विषय रे बेनिफिट्स जानिबा। बेनिफिट्स होउछ आपनकर कोन ना आपण लक्ष्य करथिबे पेट गरम हो कि ठंडा हो कि ज्वर होइछि ज्वर छाड़ी जाइछि लक्ष्य करते आप तंटीटा हूँ खिचखिच लगे तंटी कुंडे हे कि तंटी गत जोड़ा कहते सहीटा हो पारे सुखिला खास कले खू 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 काशे ये जो सिचुएसन यही सिम्पटम थिले आपको व्यवहार करा जाय थाए बहुत भल काम दे थाए। ये साधारणतः आम जाना सुखिला काश जनित समस्या को समस्या रे एटा व्यवहार करा जाय थाए। लक्षण मन रखु कौन ना हूँ आपंकर जदि तंटी खिचखिच है कुंडे कुंडे है कि आपंकर सुखिला खास खाली खू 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 काश हो थ्रोट इन्फेक्शन को ये कमी थाए। जानिले बेनिफिट्स विषय रे साइड इफेक्ट सेमती किसी ना छोट पिला देवे ठीक अच्छे कौ माने व्यवहार करें कौ माने व्यवहार करें ना। साधारणतः जदि जो पेशेंट प्रेगनेंसी अच्छी कि पिला क्षीर खाऊँ एमाने व्यवहार करने पूर्व डॉक्टर परामर्श करेंगे। ता सहित ये जो लिंचसटा अल्कोहल नेला परे खाइबे नहीं। जानिले आ गोटे भल जिनस कौन ना आपंकर जो काश हो कड़े बाहर को जाऊँ गोटे बोतल धरी जा पड़ू ए समस्या ये क्षांत दे थाए गोटे पैकेट छोटे पैकेट पकेट पुरेले आराम से गले किसी असुविधा नहीं। ता सहित यूज दिन को 2टी कि 3टी खाईपर खाया पूर्व खाईपर खाइबा पर खाईपर किसी असुविधा नहीं पाइबे आपण पाखर औषध दोकान सहज पाइपर भल जिनटे भल कंपानी जिनस निश्चिंत भाव पाइपर। आशा करूँ बंधु मैंने वीडियो भल लगी जब वीडियो भल लगी वीडियो को लाइक करेंगे चैनल नुआ थे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे बेल आइकन प्रेस करेंगे एवं सांगसाथी मान शेयर करेंगे। रोजी नमस्कार जय जगन्नाथ।